तो बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका प्लम्बर स्पेशलिस्ट चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ड्रिलिंग पाइप होल रिपेयरिंग के बारे में। दोस्तों पाइप कभी कभार आप जानते नहीं तो इधर से पाइप लाइन है, आप दोस्तों ड्रिल कर देते हो, वो अगर होल हो जाता है वहाँ से पानी आने लगता है। दोस्तों उसको कैसे रिपेयरिंग करें बिना कोई ज़्यादा टाइल्स तोड़े ना फोड़े। दोस्तों बहुत ही खास वीडियो है, मैं पूरा डिटेल में आपको बताऊँगा। दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल प्लम्बर स्पेशलिस्ट को अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों मेरे वीडियो को ठीक नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन मिलेगा, आप उसे प्रेस करके चैनल प्लम्बर स्पेशलिस्ट को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को।
दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो जो है दोस्तों रिपेयरिंग हो गया है दोस्तों। बीच में मैं क्लाम लगा चुका हूँ उसमें। तो दोस्तों मैं पानी भी तो आपको चालू करके आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, इसको करने के बाद में आपको लगभग आधा घंटे के बाद में आपको पानी चालू करके देख लेना है, ताकि वहाँ से और चेक कर लेना है वहाँ से लीकेज नहीं होना चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं पानी चालू कर दिया हूँ लाइन का। उसके बाद में ये मैं फिंगर से देख रहा हूँ पानी बिल्कुल ही नहीं आ रहा है दोस्तों इसमें। और दोस्तों ये ट्रिक्स आपको बहुत ही काम में आने वाला है। दोस्तों मिलते हैं ऐसे किसी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त दोस्तों। बाय बाय।